गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स, माई सेल्फ उमेश शर्मा, डिप्टी मैनेजर अकाउंट्स NSIC लिमिटेड ओखला। तो टुडे वी हैव जस्ट रिसीव्ड अ कॉल फ्रॉम अवर ऑफिस टू हैव अ इंस्पेक्शन ऑफ दिस साइट। इट वाज रियली अ नाइस एंड प्लेजरेबल एक्सपीरियंस टू लिव इन अ गांधी जी जिला विच वी कॉल फादर ऑफ अवर नेशन, विच प्रोवाइड फ्रीडम टू अवर कंट्री, नॉट ओनली फ्रीडम बट गिव मोर एसेंशियल्स द वैल्यूज टू अवर सोसाइटी, अवर कंट्री। So it was really a nice and pleasurable experience for me to have a sight of this kya naam hai, picture which was created by Pan company. Thank you. My name is Sweet Sharon and I'm from Virginia, USA. My personal opinion on the hygiene is that it was very bad before, and people could get a lot of, if it wasn't changed later, then it could have been much, much worse. Hi, I'm Sahasra. I'm from Virginia too. My personal opinion on personal hygiene is that before it was like really bad for everyone, and just because like everyone just did it like outside, it was bad for health, and now like everyone is can be like safe and like have like good health because they do it like safely. Nanrajan, na Chennai, Tamil Nadu. The Mathiya Arasunudaiya Pradhama Narendra Modi scheme pragaram gramangal thorum Jal Jeevan scheme pragaram ella nariya veedugal gramangalla இலவசமாக குடிநீர் இணைப்பு வீட்டுக்கே கொடுத்துருக்குறாங்க. அதை நானே பார்த்தேன், ரொம்ப நல்ல திட்டம். மக்களுக்கு வந்து தூய்மையான சுத்தமான குடிநீர் கிடைக்கிறதுக்கு மிகப்பெரிய வாய்ப்பாக இருந்தது. ஒரு காலத்தில் வந்து ஏரியிலையும் குளத்துலையும் தண்ணி எடுத்திருந்தாங்க, இப்போ வீட்லேயே அவங்க வீட்லேயே ஒரு பைசா கூட காசு வாங்காமல் நிறைய ஊராட்சிகளில் வந்து 100% வந்து குடிநீர் இணைப்பு வீட்லேயே கொடுத்துருக்காங்க. அதே மாதிரி நிறைய கழிவறை இல்லாமல் பெண்கள்லாம் ரொம்ப கஷ்டப்பட்டிருந்த காலத்தில் இப்போ வந்து இந்த இலவச கழிவறை மூலமா நிறைய வீடுகள்லையும் பொது இடங்கள்லையும் நிறைய கழிவுகள் கட்டி மக்களும் பெண்கள் குழந்தைகள் போன்றவங்க வந்து சுகாதாரமாக இருக்கிறதுக்கு இந்த மத்திய அரசு திட்டம் ரொம்ப உபயோகமாக இருக்குது. இது மாதிரி திட்டங்களை வந்து முழுமையாக 100% மற்ற நாடுகளை போல் கிராமங்களை செஞ்சு கொடுத்து மக்கள் அனைவரும் 100% சுகாதாரமாக வாழறதுக்கு வழி செய்யுமாறு மோடி அவர்களை கேட்டுக்கொள்கிறேன். தேங்க்யூ வெரி மச். வெஸ்ட் பெங்கால் சாயும் லேக்கின் மை பஹலே ஜார்க்கண்ட் மேரா ரத்தி தூ ஜார்க்கண்ட் மே ப்ளாக் ஸ்தர் பர் குச் காம் மைனே கியா ஹை உஸ்மே கவு கவு மே ஜா கர்க்கே आपका जो बड़े बूढ़े को जो पढ़ाना था, जो अनपढ़ को, उसमें भी हम लोगों ने अच्छे तरह से काम किया है. और जहाँ पर आपका शौचालय था नहीं था, वहाँ पर जा जा कर के मैंने, हम लोगों ने, हमारी टीम ने जा कर के बनवाया था. और स्वच्छता के बारे में भी गांव-गांव जा कर के बहुत सारा हम लोग जानकारी वहाँ के लोगों को दिए थे. और आपका ब्लॉक स्तर पर वोटर कार्ड भी बनाने में बहुत सारा काम हमारी टीम ने किया था. और स्वच्छता के बारे में तो पूरे गांव-गांव में बहुत दूर तक जा जा करके हमने, हमारी टीम और हमने जा करके जानकारी दिए थे. इससे लोगों ने बहुत सारा उस पर सराहा भी और काम भी किया है जो देखने को अभी मिलता है. मैं बुरारी से आता हूँ, मेरे को 50 साल करीब हो गए और 94 में नौकरी छोड़ दी सरकारी. जब से मैं यही काम कर रहा अपना, अब मेरे को आते आते यहाँ बहुत दिन हो गए. अब मैं देखते देखते ये अब तो लोग घूम रहा हूँ. कहाँ जॉब करते थे पहले आप? मैं राजघाट हूँ. क्या पोजीशन थी, मतलब क्या काम था वहाँ पे? यही चौकीदारी थी. चौकीदारी थी? हाँ. और चौकीदारी क्यों छोड़ी आपने? जब तनख्वाह कम थी, 3.5 थी. और आपको कितना टाइम हो गया इसको करते हुए? इसे करते हुए मेरे को, मैं दिल्ली में 50 साल के ऊपर हो गया. 50 साल से ऊपर हो गया. हाँ. और तनख्वाह से ज़्यादा कमा लेते हैं आप अभी? हाँ. दिन का कितना कमा लेते हैं फिर भी? वही 300-350. अच्छा. घर में कौन कौन है आपके? बच्चे हैं, घरवाली भी है, बच्चे भी हैं, लड़के भी हैं. अच्छा. सब बच्चों की शादी कर रखी है. अच्छा. इसी से कर दी शादी आपने? और राजघाट के अलावा कहीं और भी आप जाते हैं? चला नहीं, और कहीं नहीं जाते, सब देखते हैं हम. राजघाट देख के चले जाते हैं. हेलो व्यूअर, मैं बिहार राज्य के मधुबनी जिला का निवासी हूं और जहां की मधुबनी पेंटिंग विश्व विख्यात है.
मैंने स्वच्छता केंद्र राजघाट स्थित वहाँ का मैं विजिट किया हूँ और मैंने वहाँ से बहुत सारे लेसन सीखा हूँ। जैसे कि राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी के बारे में तो पहले से जानता ही था, प्लस उसके प्रधानमंत्री जी का जो डिजिटल मोड है, जो डिजिटल प्रोग्राम था, उसके उसमें उन्होंने बहुत सारे ऐसे इनोवेशन किए हैं। और उस स्लाइड के माध्यम से हमने जो पूरे भारत की एक छवि देखी है वो बहुत ही अनुपम है और उससे बहुत सारे हम सीख ले सकते हैं। जैसे कि स्वच्छता के क्षेत्र में तो है ही, साथ ही साथ आज डिजिटल इंडिया भारत में कितना फैल चुका है। और स्वच्छता के क्षेत्र में यदि हम डेटा के माध्यम से बात करना चाहे, जब भारत ने विश्व कप जीता था जिसमें कि जिसके सुनील गावस्कर के नेतृत्व में 1983 में, तब 2% स्वच्छता भारत में ओपन डेफिकेशन फ्री इंडिया था। और जब हम न्यूक्लियर पावर में समृद्ध हो रहे थे, दैट इज इनरिच हो रहे थे 1998 तक, तब 18%। लेकिन देखिए कि प्रधानमंत्री जी के दूसरे टर्म में, माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी के दूसरे टर्म आते आते 2 अक्टूबर 2019 तक भारत पूरे पूर्णतया ओपन डेफिकेशन फ्री हो चुका है। और इसमें हम यदि देखें तो माता और बहनों की खास करके ये एक सम्मान की बात है, ना केवल माता बहनों की हर बल्कि पुरुषों भी पहले खुले में ही शौच करते थे और खुले में शौच करने का बहुत नुकसान होता है, जैसे कि आप देख सकते हैं उससे तरह तरह का बीमारी फैलता है, फंगस बैक्टीरिया वगैरह। और साथ ही साथ माता बहनों तो हमारी पुरुषवादी समाज जो है, भारतीय समाज, उसमें तो रात को जाती थी अपना शौच करने और उस पूरे दिन वो कितना मानसिक और शारीरिक पीड़ा से तृप्ती होगी, हम उसको संवेदना के स्तर पर समझ सकते हैं। और इससे ना केवल साइकोलॉजिकल प्रेशर उनको झेलना पड़ता था, मानसिक बीमारी कई तरह की, और इसी का कारण था कि जिसको आज की कॉन्स्टिपेशन का बीमारी जो है उस दौर की लोगों में हम बहुत ज़्यादा देख सकते हैं। और आज हम देखेंगे कॉन्स्टिपेशन का बीमारी अब नए जनरेशन में बहुत कम होगा, क्योंकि अब टॉयलेट आ चुकी है और अपने टाइम पे जो है अपना वो टॉयलेट के माध्यम से फ्री हो सकते हैं। और यही सीख है, इससे बहुत सारा कुछ ले सकता है। इसके चलते आज पूरे भारतीयों को मैं एक मैसेज देना चाहूँगा कि यदि अभी तक आपको ये लग रहा है कि आपको एक टॉयलेट से नहीं काम चल रहा है, आपके घर में बैलेंस नहीं बन रहा है, तो आप उससे भी ज़्यादा बनवा सकते हैं, क्योंकि ये इज्जत घर है और हम हर किसी को इसमें बनवाना चाहिए। और साथ ही साथ डिजिटल लिटरेसी बढ़ाइए, डिजिटल इंडिया होगा तो इंडिया की रफ्तार बढ़ेगी, GDP बढ़ेगी, और साथ ही साथ स्वस्थ इंडिया रहेगा तो उससे हमें क्या होगा, शिक्षा भी सही से हम प्राप्त कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, उससे हम जो हमारे देश पर जो लायबिलिटी बने हैं, हम लायबिलिटी नहीं होकर के हम एक एसेट बन सकते हैं। और एसेट बनना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आज देखिए अमेरिका, रूस, जापान कहाँ पहुँच गया है, उनका GDP कितना है, आखिर हम लोग क्यों पीछे रह चुके गए हैं इतना। यही कारण है कि हम लोग स्वस्थता पे ध्यान नहीं देते हैं। और स्वस्थता हेल्दी पे ध्यान दीजिए, सैनिटेशन पे ध्यान दीजिए, उससे ये होगा कि स्वस्थ रहेंगे, क्योंकि एक पुरानी कहावत भी है कि स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क का वास होता है, अर्थात पढ़ लिख सकते हैं। और पढ़े लिखेंगे आप अच्छी तरह तो उससे क्या होगा, उससे ये होगा कि आप जो आपको जॉब के लिए भटकते हैं ऐसे भटकेंगे नहीं, और साथ ही साथ क्या होगा, आपको इससे आगे की जो प्रक्रिया है जीवन का, अपना जीवन तो खुशहाल बनाएंगे ही, समाज को भी आगे ले जा सकते हैं इससे, और देश की GDP भी बढ़ा सकते हैं। GDP तो ऐसे अभी भी बढ़ रहा है, लेकिन GDP और ग्रोथ उससे बढ़ा सकते हैं। ग्रोथ में हम सब लोगों का पार्टिसिपेशन होगा, इसलिए स्वच्छता जो है एक ना केवल जीवन को एक इस ले कह सकते हैं आपकी एक बुनियादी ज़रूरत है, जिसको कि नकारा नहीं जा सकता है, नोबडी कैन इग्नोर दिस, एक बेसिक नीड्स है। जैसे कि हम लोग खाना खाते हैं, पानी पीते हैं, उसी प्रकार स्वस्थ रहना और सैनिटेशन, स्वच्छता रखना अपने चारों आसपास ज़रूरी है। इससे क्या होगा, क्लाइमेट चेंज को इसी को भी रोका जा सकता है। अब तो इससे वेस्ट टू वेल्थ की जो संकल्पना है मोदी जी का, उससे आप देखिए कि कैसे हम जो बनाना का छिलका है, केला वगैरह का, या फिर जो हमारा हरित वेस्ट वगैरह है, उससे कैसे हम लोग कुछ मैन्यूर वगैरह बनाते हैं, उससे हम लोग फर्टिलाइज़र वगैरह का निर्माण करते हैं,
उससे ना केवल ऑर्गेनिक फार्मिंग वगैरह में यूज कर सकते हैं, ये बहुत सारे एक ओवरऑल एक सिनेरियो को समझा जा सकता है। तो बस यहीं पर रखिएगा। हो गया। ओके, माय नेम इज़ फरहीन एंड आई केम फ्रॉम अहमदाबाद। इट्स वेरी नाइस टू विजिट दिस प्लेस एंड वी केम टू नो समथिंग न्यू अबाउट स्वच्छ भारत अभियान। थैंक यू।